www.attableek.com, the reviver of Iman. إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب صدق الله اللہ پاک جل شانہ و من والہ نے تیرویں پارے میں جو آج پڑھا جائے گا ایک مضمون بیان کیا ہے دو شخص ہیں ایک شخص وہ ہے جو اللہ نے جو احکام نازل کیے ہیں انہیں جانتا ہے مانتا ہے ان پر عمل کرتا ہے اور دوسرا وہ ہے کہ جو ان احکام کو پسے پوچھ سے ڈالے ہوئے ہے ان کو قبول ہی نہیں کرتا تو قرآن نے کہا کہ پہلا شخص بینا ہے آنکھوں سے دیکھنے والا ہے اور دوسرا اندھا ہے بتاؤ بینا اور اندھا برابر ہو سکتے ہیں نہیں ہو سکتے ہیں ہمیں اللہ نے دو آنکھیں دی ہیں ان دو آنکھیں یہ دو آنکھیں کتنی بڑی نعمت ہیں اندھے سے پوچھو تو معلوم ہو وہ بتائے گا آپ کو کہ آنکھیں کتنی بڑی نعمت ہیں تو فرمایا کہ اَفَمَن يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ الْحَقُّ ایک بندہ وہ ہے جس کو جو مانتا ہے جانتا ہے کہ اللہ کی طرف سے جو احکام نازل کیے گئے ہیں وہ برحق احکام ہیں کمن ہوا آما دوسرا ہے نہیں جانتا یا جانتا ہے مگر نہیں مانتا مانتا ہے مگر عمل نہیں کرتا تو وہ اندھا ہے اور یہ بینا ہے اندھا اور بینا کبھی برابر ہو سکتے ہیں مگر نصیحت وہی قبول کرتا ہے جس کے پاس لب ہے عقل کے لیے وہ عربی میں بہت الفاظ ہیں ان الفاظ میں سے ایک لفظ ہے لب لب کے معنی ہے گودا کوئی بھی پھل ہے اس کے اوپر سے چھیل کے نکال دو تو اندر جو کھانے کا نکلتا ہے وہ ہے گودا لب اللہ نے پھلوں پر طرح طرح کے چھلکے چڑھائے ہیں ان کی حفاظت کے لیے دیکھو ناریل کتنا اوپر ہوتا ہے تو اس پر کتنا سخت کھول چڑھا دیا ہے کہ اگر اوپر سے ٹوٹ کر نیچے گرے بھی تو کوئی نقصان نہ پہنچے اور کیلا ایک ہاتھ پر ہوتا ہے تو اس میں پتلا سا چھلکا ہے وہاں سے اگر اوورن تو گرتا نہیں اور گرے بھی تو کوئی نقصان نہیں ہوگا تو ہر چیز کا اللہ کے یہاں ایک اندازہ ہے اس اندازے کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا سامان کیا ہے سنترا لے لو سنترے پر سے پہلا چھلکا اتارو پھر اندر سفید سفید دوسرے چھلکے آئیں گے ہر کاشت کو الگ الگ پیک کر رکھا ہے اللہ نے سنترے کے اندر جتنی کاشتیں ہیں ان سب کو اندر الگ الگ پیک کر رکھا ہے الگ الگ جلدیوں کے اندر وہ ہیں پھر وہ جلدی اتار دو گے تو پھر سنترے پر ایک پورا ہر بوتل ایک پیک ہے اور اس پر چھلکا ہے اس کو بیچ میں سے چیرو گے تو اندر سے بوتلیں نکلیں گی ابھی کھانے کا وقت تو نہیں آیا کہ چھلکا نکلا پھر اندر ہر ہر بوتل سیرت سے بھری ہوئی ہے اور اندر ترتیب سے رکھی ہوئی ہے اور ہر بوتل سل بمہر ہے نہ کوئی چیز باہر سے اندر جا سکتی نہ اندر سے باہر آ سکتی ہے اب وہ جو اندر رس ہے وہ رس کھانے کی چیز ہے اس رس کی حفاظت
अब रस इतना पतला पानी सा है, उसकी हिफाजत के लिए अल्लाह ताला ने कितना इंतजाम किया। एक छिलका रखा है, फिर छिलके के अंदर हर काश के लिए अलग अलग छिलके रखे हैं, फिर हर काश का छिलका अलग है, फिर उसके अंदर बोतलें सर्ब मोहर बोतलें भरी हुई तरतीब से रखी है, क्योंकि बहुत पानी है, नाजुक है। केला है उसमें गूदा है मुंबर, और नारियल है उसके अंदर खोपा है वो और मजबूत है, और ये तो पानी है, और ये पानी इंसान के लिए अल्लाह ने पैदा किया है, तो गौर करो कितनी पैकिंग की। ये जो अंदर है इसका नाम है लुब, ऊपर जो खोपरा है अंदर, नारियल तोड़ते हैं तो अंदर से जो खोपरा निकलता है वो लुब है। केले का छिलका ऊपर से उतार दे तो अंदर से जो खाने का गुदा निकलता है वो लुब है। संतरा छील डालो तो अंदर जाकर आखिर में जो सिरप है वो लुब है। ऐसी लुब, ऐसी खालिस अक्ल जिस आदमी के पास है वो नसीहत कबूल करेगा, बाकी सर तो हिला देगा कि अंधा और बिना बराबर नहीं है, मगर सर हिलाने से तो काम नहीं चलता है। जो कुछ तूने समझा है उस पर अमल तेरा भी तो हो, अमल भी तो कर। अमल वो करेगा जिसके पास लुब है, खालिस अक्ल है, और जिसके अक्ल पर छिलके चढ़े हुए हैं वो नसीहत कबूल नहीं करेगा, सर हिला देगा, कैसा अंधा और बिना बराबर नहीं हो सकते, सर हिला देगा मगर नसीहत पर अमल नहीं करेगा, अमल वही करेगा। मेरे भाइयों, एक तो आंखें हैं सादा, और एक हमने आंखों पर चश्मे चढ़ा रखे हैं। गिलासस तरह तरह के रंग के होते हैं, तो आप जौन से रंग का गिलास आंखों पर चढ़ा देंगे सब चीजें ऐसी नजर आएंगी। पीला चढ़ा दोगे तो पीली पीली नजर आएंगे, लाल चढ़ा दोगे तो लाल लाल नजर आएंगे, सफेद चढ़ा दोगे तो सफेद सफेद नजर आएंगे, जैसे अपने उसकी असली ओरिजिनल हालत है। इसी तरह अकल पर भी छिलके चढ़ते हैं, तरह तरह के छिलके चढ़ते हैं, तो जैसी अकल पर छिलके चढ़े हुए हैं उसको ऐसा ही नजर आता है, हकीकी सूरत नजर नहीं आती। मसलन चोरी करने की आदत पड़ी हुई है तो ये भी एक छिलका अकल पर चढ़ जाए, वो मस्जिद में आते ही नजर डालेगा कि किसका जूता बढ़िया है, उसके आंखों पर यही चश्मा चढ़ा हुआ है। हर आदमी मस्जिद में आता है, कोई किसी के जूते नहीं देखता, मगर जो जूता चोर है वो मस्जिद में आते ही एक नजर डालेगा किसका जूता बढ़िया है। एक जवान है, जवानी की उमंग है, आप नसीहत कीजिए कि भाई गुनाह से बचो, गैर महरम पर औरत मत नजर मत डालो, तो बूढ़ा आदमी फौरन कबूल कर लेगा, भाई ठीक है, गैर महरम औरत को क्यों देखें, दूसरे की बेटी अपनी बेटी है। और जवान नसीहत कबूल नहीं करेगा, ये सुनकर भी नजर डालेगा कि उसने चश्मा जवानी का चढ़ा रखा। ये दो चार मिसालें हैं, उससे समझो कि जैसा चश्मा चढ़ा हुआ होता है चीजें वैसी नजर आती हैं, लेकिन जिसका अक्ल छिलके उस पर चढ़े हुए नहीं है, कोई रंग का चश्मा चढ़ा हुआ नहीं, तो वो नसीहत पसंद होगा। तो फरमाया अफमन यालमु अन्नमा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिकल हक्कु कमन हुवा अमा इन्नमा यतज़क्करु उलुल अल्बाब। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने छह अहकाम जिक्र किए, उनमें से सबसे पहला हुक्म है इस दुनिया में इंसान ने आने से पहले अल्लाह के साथ एक अहदो पैमान किया है, उस अहदो पैमान को पूरा करता है, तोड़ता नहीं। वो अहदो पैमान हम सब जानते हैं कि इंसान इस दुनिया में आने से पहले अल्लाह की रुबूबियत का इकरार कर चुका है। अल्लाह ने पूछा है अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूं, तो तमाम इंसानों ने एतराफ किया है, इकरार किया है, बला क्यों नहीं,
यानी आप हमारे परवरदिगार नहीं तो और कौन हो सकता है, आप ही हमारे परवरदिगार। रब किसे कहते हैं, जिसमें तीन बातें इकट्ठा हो उसको रब कहते हैं। एक, किसी चीज को नथिंग से थिंग बनाए, नेस्त से हस्त बनाए, अदम से वजूद में लाए। जो किसी जीव को अदम से वजूद में नहीं ला सकता वो रब नहीं हो सकता। रब होने के लिए जरूरी है पहली चीज कि वो अदम से वजूद में एक मखलूक को वजूद में लाए। अब ये जो मखलूक वजूद में आ गई इसके बका का सामान करे। अगर वो बका का सामान नहीं करेगा तो बिजली जैसे कौनती है खत्म, ऐसा मखलूक वजूद में आकर फौरन खत्म हो जाएगा। इसलिए उस मखलूक को बाकी रहने के लिए जो सामान करना है वो सामान करे। फिर मखलूक को सलोली तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाता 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 लास्ट पॉइंट तक ले जाए, तब वो रब है। इसीलिए अल्लाह ने ये आसमान और जमीन और आसमान और जमीन के दरमियान की चीजें छह अदवार में, छह अय्याम में, छह जमानों में पैदा किए हैं। और एक एक जमाना कितना लंबा है अल्लाह बेहतर जानता है कितना लंबा है। तालिब इलम ये कहते हैं कि अल्लाह तो की ताकत तो कुन फयकुन है, वो हुक्म दे हो जाए और हो जाते। तो अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन बनाने में छह दिन क्यों लगाए? तो हम उनके जवाब देते हैं कि वो अल्लाह हैं और वो रब है। आज हम पांच फीट के हैं, ये हमारा लास्ट पॉइंट है। अगर इसी लास्ट पॉइंट पर अगर हम मां के पेट से पैदा हो दांत लेकर तो मां भाग जाएगी कि भूत आ गया। बच्चा छोटा सा आता है फिर वो बढ़ता है बढ़ता है, 20-22 साल में जाकर लास्ट पॉइंट पर पहुंचता है। रब के लिए जरूरी है कि एकदम दरबड़ की तरह खींचकर पांच फीट का लंबा न कर दे, बल्कि तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता लास्ट पॉइंट पर मुंतहाए कमाल कर ले जाए। तो ये आसमान और जमीन और उनके दरमियान की चीजें अल्लाह ताला ने छह पीरियड में ये पैदा की। एक पीरियड कितना लंबा है अल्लाह बेहतर जानता है कितना लंबा है, हो सकता है एक एक पीरियड करोड़ों करोड़ों साल का हो। क्योंकि ये दिन अल्लाह के यहां का दिन है, हमारी दुनिया का दिन नहीं है। हमारी दुनिया का दिन जो सूरज के जरिए से 24 घंटे में रात दिन बनते हैं, ये तो सूरज चांद पैदा हुए तब ये दिन वजूद में आए। और आसमान और जमीन और उनके दरमियान की चीजें ये तो पहले वजूद में आई हैं। बहरहाल ये जो तीन बातें हैं, रब वो है जो किसी चीज को नेस्त से हस्त करे, फिर उसके बका का सामान करे, फिर उसे सलोली बढ़ा करके आखिरी लास्ट पॉइंट तक ले जाए, ये रब है। और ये जो रब है यही माबूद है। जब उसने वजूद बख्शा, अदम से वजूद में लाया, उसके बका का सामान किया, परवरदिगार पालनहार है, और उसको कमाल दर्जे कमाल तक ले गए आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाकर, तो यही रब जो है यही माबूद है। और जब वो माबूद है तो वो जो अहकाम दे उसका पर उसको पूरा करना जरूरी है। तो फरमाया कि अल्लज़ीना युफूना बिअहदिल्लाह, खालिस बुद्धि खालिस अक्ल रखने वाले वो लोग हैं जो अल्लाह से किए हुए अहदो पैमान को पूरा करते हैं। वला यनकुदून अल मीसाक, ये वही बात दोबारा कही कि जो अल्लाह से अहदो पैमान कर रखा है वो तोड़ते नहीं, पूरा करते हैं तोड़ते नहीं। ये एक बात हुई, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव हुक्म है। पूरा करते हैं पॉजिटिव है और तोड़ते नहीं ये नेगेटिव है, दोनों मिलकर बात एक है। फिर उसके बाद में छह अहकाम दिए हैं। ये तो बुनियादी हुक्म है कि अहदे अलस्त में जो बंदों ने इकरार किया है कि आप ही हमारे रब हैं, बस उन्हीं की बंदगी करनी है और वो जो अहकाम भेजेंगे उन अहकाम पर अमल करना है। ये अल्लाह के अहकाम पर अमल करना ये भी बंदगी। हम ऐसा समझते हैं नमाज पढ़ ली बस ये बंदगी है, नहीं। आप सूद हराम है उससे बचते हैं तो ये भी बंदगी है। आप कारोबार बेजायज तरीके पर करते हैं तो ये भी बंदगी है।
आप अच्छे अखलाक लोगों के साथ बरतते हैं तो ये भी बंदगी है, आप बुरे अखलाक से बचते हैं तो ये भी बंदगी है। बंदगी अल्लाह के हर हुक्म पर अमल करने का नाम बंदगी है। सिर्फ नमाज रोजा हज और ज़कात का नाम बंदगी नहीं है, नमाज रोजा हज और ज़कात भी बंदगी है, मगर ही बंदगी नहीं है, इनके अलावा भी अल्लाह का हर हुक्म बजा लाना ये बंदगी है। उन हुक्मों में से सबसे पहला हुक्म ये दिया है, والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب। सबसे पहला हुक्म ये दिया है कि जिन ताल्लुकात को अल्लाह ने बनाए रखने का हुक्म दिया है उन्हें बनाए रखो। ये हुक्म दिया कि जिन ताल्लुकात को अल्लाह ने जोड़े रखो, जोड़े रखने का हुक्म दिया है, बनाए रखने का हुक्म दिया है, उनको जोड़े रहो बनाए रखो। ये जो अकलमंद हैं वो इन ताल्लुकात को जोड़े रखते हैं, इसी को अरबी में कहते हैं सेला रहमी। ये उर्दू की ताबीर है रहमी, अरबी में हा साकिन नहीं है, अरबी में रहीम लफ्ज है, बच्चा दानी जिसमें बच्चा पलता बढ़ता है, उर्दू में हम उसको रहम कहते हैं तो उर्दू मुहावरे में सेला रहमी कहते हैं, अरबी में ये मुहावरा ही नहीं, सेला रहमी का मुहावरा ही नहीं, ये सिलू नमा अमर वयू सलम मुहावरा। तो ये जो रिश्तेदारियां हैं, तमाम इंसान एक ही बच्चा दानी से पैदा हुए हैं, दादी हवा की बच्चा दानी से, लिहाजा सब उलूल अरहाम है, रिश्तेदार है। फिर उन्हें कैटेगरियां हैं, फर्स्ट कैटेगरी है, सेकंड कैटेगरी है और थर्ड कैटेगरी है, सबके साथ ताल्लुकात बनाए रखना है। फर्स्ट कैटेगरी क्या है, ददियाली और ननियाली खानदान में वो रिश्तेदार जिनसे हमेशा हमेशा के लिए निकाह हराम है, ये फर्स्ट कैटेगरी है। जैसे भाई है, बहन है, चचा है, फूफी है, खाला है, मामू है, ये वो रिश्तेदार हैं जिनसे हमेशा हमेशा के लिए निकाह हराम है, ये बच्ची ये रिश्तेदार फर्स्ट कैटेगरी में, उनके साथ हुस्ने सुलूक क्या है। अगर जी रहम महरम में इसमें निकल कौन गया, ससुराली रिश्तेदार निकल गए, वहां भी सास से निकाह नहीं हो सकता, खुसर से निकाह नहीं हो सकता, लेकिन वो ददियाली ननियाली रिश्ते में नहीं आते, नाते में नहीं आते, और दूध पीने का रिश्ता निकल गया। रिश्ते चार हैं, ददियाली ननियाली ससुराली और दूध पीने का रिश्ता, तो ये दो निकल गए, ददियाली और ननियाली, दादा की तरफ के और नाना की तरफ के जो रिश्तेदार हैं और जिनसे हमेशा के लिए निकाह हराम है। अगर वो गरीब हैं और कमाने के काबिल नहीं हैं, अंधे हैं, लूले हैं, लंगड़े हैं, बूढ़े हैं, बेवा है, तो उनका खर्चा उस शख्स पर वाजिब है जो छोटा निसाब रखता है। बड़ा निसाब जो रखता है उस पर तो छह अहकाम है, इसकी तफसील कभी समझाऊंगा, पर एक छोटा निसाब है, जिस छोटे निसाब की वजह से सदका फितर वाजिब होता है। तो जिसके पास छोटा निसाब है, अन्य निसाब गैर नामी है, तो ददियाली और ननियाली दो रिश्तों में ऐसा रिश्तेदार जिसे निकाह हमेशा हराम है, अगर वो गरीब है, उसके पास कमाने की इस्तेआत नहीं है, लूला है, लंगड़ा है, अंधा है, बूढ़ा है, बेवा है, तो उसका खर्चा इस साहिब निसाब पर वाजिब है। जैसे अपने औलाद का खर्चा हर एक पर वाजिब है, ऐसे इन रिश्तेदारों का खर्चा इस छोटे निसाब वाले पर वाजिब है, तो बड़े निसाब वाले पर तो बदरजा औला वाजिब है। ये फर्स्ट कैटेगरी के जो रिश्तेदार हैं उनके साथ ही है। और अगर वो उनके पास माल है या खुद कमा सकते हैं तो फिर उनका नफका वाजिब नहीं है, लेकिन जिसके पास माल नहीं है और कमा नहीं सकता उनका नफका वाजिब है। सेकंड
कैटेगरी है उन रिश्तेदारों की है कि जो चारों हैं, ददियाली, ननियाली, ससुराली और दूध पीने के चारों रिश्ते में उनसे निकाह जायज है। उनके साथ हुस्ने सुलूक करना है, उनके साथ अच्छा बर्ताव करना है, उनके साथ उनको अपने साथ जोड़ना है। उनका कोई हक वाजिब नहीं है, उनके लिए कोई हक वाजिब नहीं है, मगर हुक्म यह है कि उनको जोड़ो। والذين يصلون ما امر الله ان يصلى जिन रिश्तों के बारे में अल्लाह का हुक्म है कि उनको जोड़ो, उनको जोड़ते हैं जो लोग वो अकल वाले हैं, बुद्धि वाले हैं। इसमें पहली कैटेगरी वाले भी आते हैं और दूसरी वाले भी आते हैं और तीसरी कैटेगरी है जिनके साथ सिर्फ इंसानियत का ताल्लुक है और कोई ताल्लुक नहीं है, सिर्फ इंसानियत का ताल्लुक है। जैसे पड़ोसी है तो हमारा कोई रिश्ता ताल्लुक नहीं है, मगर वो भी इंसान है, इंसान है, गैर मुस्लिम है, काफिर है, ईसाई है, यहूदी है, बुद्धिस्ट है, कुछ भी है, लेकिन है तो इंसान। तो इंसान होने की हैसियत से हमारा उनके साथ ताल्लुक है। ये थर्ड क्लास का दर्जा है। इनको भी अल्लाह का हुक्म ये है कि उनको अपने साथ जोड़ो। एक हदीस शरीफ है, ला तकूनु इम्मा तकूलु इन अहसनन्ना सो अहसनन्ना व इन असाउ असाना वलाकिन वत्तनु औन अनफुसकुम इन अहसनन्ना सो अहसन व इन असाउ अहसन। फरमाया इम्मा मत बनो। ये इम्मा अंग्रेजी में तो एब्रीवेशन बहुत है, अरबी में एब्रीवेशन नहीं होते हैं, लेकिन बाज होते भी हैं, चंद जुमले हैं। मसलन बसमला यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हौकला यानी ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, इस पूरे सेंटेंस को शॉर्ट किया, बसमला हौकला। इसी तरह से एक सेंटेंस है अना मान्नास, इसको शॉर्ट किया इम्मा, इम्मा मत बनो। ये कहो कि लोग हमारे साथ हुस्ने सुलूक करेंगे तो हम भी उनके साथ हुस्ने सुलूक करेंगे, लोग हमारे साथ बदसुलूकी करेंगे तो हम भी उनके साथ बदसुलूकी करेंगे। तो ये इम्मा हुआ कि जैसा कहो वैसा सुनो। गुम्बद की सदा है, लंबा पाइप है, एक तरह से बंद कर दो और अंदर मुंह डालकर कहो हजरत जी, तो जवाब आएगा हजरत जी। और कहो उल्लू के पट्टे, तो अंदर से जवाब आएगा उल्लू के पट्टे। तो पाइप में जैसा बोलोगे वैसा जवाब आएगा। गुम्बद की सदा इसी को कहते हैं कि जैसा बोलोगे वैसा जवाब आएगा। ये इम्मा है कि भाई हाँ, तो ये दुनिया गुम्बद की सदा है, हमारे साथ लोग अच्छा बर्ताव करेंगे हम अच्छा करेंगे, हमारे साथ बुरा बर्ताव करेंगे हम बुरा करेंगे। उसने भाई ऐसा मत बनो, अपने आप को खूगर बनाओ। खूगर अरबी लफ्ज है, उर्दू लफ्ज है, अंग्रेजी मुझे उसका नहीं मालूम। अपने अंदर ये हैबिट पैदा करो कि लोग तुम्हारे साथ अच्छा बर्ताव करें तो जवाब में तुम अच्छा बर्ताव करो, और लोग बुरा बर्ताव करें तो भी जवाब में अच्छा बर्ताव करो। इसका अपने आप को अपनी ये हैबिट बनाओ, अपने आप को इसका खूगर बनाओ कि अच्छाई करने वाले के साथ भी अच्छाई करो और बुराई करने वाले के साथ भी अच्छाई करो। ये तमाम जो तीसरी कैटेगरी के ताल्लुकात है, इंसान कोई भी इंसान। और अगर आप चाहें तो मैं ये कहूं फोर्थ कैटेगरी भी है, वो गैर इंसान है लेकिन वो हैवान है, जानदार है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाकया बयान किया था, एक आदमी ने प्यासे कुत्ते को मोजे में पानी भरकर कुएं में से बाहर निकालकर उसे पिलाकर उसकी जान बचाई थी। तो अल्लाह ने फरमाया थैंक यू, फशकर अल्लाह हो लो। और अल्लाह का थैंक यू कहना क्या है, अल्लाह ने उसकी बख्शीश कर दी।
ये हदीस में आला दर्जे की सही हदीस में ये वाकया है। तो सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, क्या जानवरों के साथ हुस्न सुलूक करने में भी सवाब है? तो हुजूर ने फरमाया फी कुल कबिदिन रतबिन, जो भी जानवर ऐसा है कि उसका जो कलेजी है, जिगर है, वो तर है, उसके साथ हुस्न सुलूक करने में सवाब है। बदसुलूकी करने की भी सजा है। एक औरत ने बुढ़िया में बिल्ली को बांध रखा था, भूखी प्यास से मर गई, तो जन्नत में गई। एक ने कुत्ते को पानी पिलाकर जान बचा ली, तो जन्नत में गया। तो नबी ये पाक सल जब हैवान मर जाता है तो सबसे पहले अंदर जो कलेजी है वो खुश्क हो जाती है, और कलेजी जब तक तर है वहां तक जिंदा है, चाहे लाइफ सपोर्ट पर हो, जब तक कलेजी तर है जिंदा है। तो फरमाया कि हर तर जिगर वाले के साथ हुस्न कुलूक करने में सवाब है। ये चौथे कैटेगरी है, इद है। पहले नदियाली और ननियाली वो रिश्तेदार जिनसे निकाह हमेशा हराम है। नंबर दो, वो रिश्तेदार जिनसे निकाह जायज है, चाहे वो नदियाली हो, ननियाली हो, ससुराली हो, या दूध के रिश्तेदार हो। नंबर चार, नंबर तीन, तमाम इंसान इंसानियत के नाते, और नंबर चार है जानदार। इन चारों के साथ हुस्न सुलूक करने का दर्जा बदर्जा हुक्म है। तो फरमाया कि वो जो छह अहकाम जो अल्लाह ने नाजिल किए हैं, जिसमें से पहला हुक्म ये है, अल्लवीना यसलूना मा अमर अल्लाह वयूसल बिही, ये चारों रिश्तों को मिलाते हैं, उनके साथ हुस्न सुलूक करते हैं। वह यक्षव न रब हूं, क्या दबाव है? कोई दबाव नहीं, अल्लाह से डरते हैं इसलिए इनके साथ हुस्न सुलूक करते हैं। दबाव होता है तो आदमी को हुस्न सुलूक मजबूरन जख मार के करना पड़ता है, लेकिन यहां क्या दबाव है? यहां कोई दबाव नहीं है, अल्लाह से डरते हैं। यक्षव न रब हूं वह यखाफ न सू अल हिसाब, और वो डरते हैं कि अगर हमने इनके साथ हुस्न सुलूक नहीं किया तो आगे हमारा हमें सख्त हालात से, कैड़े कैड़े इम्तिहान से गुजरना पड़ेगा। कैड़ा बने सख्त सख्त इम्तिहान से गुजरना पड़ेगा। कयामत के दिन इम्तिहान दो तरह के हों, युहासबू न हिसाब यसीरा, हल्का हिसाब लिया गया। तो हजरत आयशा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, आप फरमाते हैं मन नूकशा उज्रिबा, जिससे हिसाब लेते हुए मुनाकशा किया गया, ये काम क्यों किया, बस बेड़ा गर्क हुआ, और जिसके सामने गुना पेश किए गए कि तूने ये गुना किया कि ये किया, दूसरा पेश किया, तीसरा पेश किया, जब तमाम गुना पेश हो गए तो अल्लाह ताला उन गुनाहों को नेकियों से बदल देते हैं। ये आसान हिसाब है। और जिस कुछ हिसाब जिसके साथ हिसाब लेते हुए अल्लाह ने ये पूछा कि ये तूने बीड़ी क्यों पी, बस उसका बेड़ा गर्क हुआ। मनुकिशा फकद उल दिवा, जिससे मुनाकिशा हुआ उसका बेड़ा गर्क हुआ। तो ये जो कैड़ा इम्तिहान आने वाला है, इससे डरते हैं, अल्लाह से डरते हैं, सख्त इम्तिहान से डरते हैं, इसलिए ये जो चार रिश्तेदार है दर्जा ब दर्जा इनके साथ हुस्न सुलूक करते हैं। ये उन छह अहकाम में से पहला हुक्म है। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب
www.attableague.com, the revival of